अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं होम्योपैथिक डॉक्टर मियां जवेद। आज हम बात करेंगे काली खांसी और खुशक खांसी के ऊपर। खांसी का आना आमतौर पर सांस की नाली की सोजश की अलामत होती है। जरा काम का बगाड़ और नाक और हल्के दूधों का बढ़ जाना, सोजश, एलर्जी और नाकाफी लिबास की वजह से सीने को हवा लग जाना। बीमारियां भी सांस की एलर्जी का बायस बनती हैं, जिसकी वजह से आपको खांसी लग जाती है। इससे पहले मैं आपको काली खांसी के बारे में बताता हूँ। काली खांसी के 3 दर्जे होते हैं। नज़लावी कैफियत, दूसरा बहरावी कैफियत, नज़ला ज़ुकाम की कैफियत की वजह से होने वाली खांसी। दूसरी खांसी की जो कैफियत होती है वो आधी रात को शुरू होती है और सारी रात तक जारी रहती है। तो मरीज दोनों हाथों से अपनी छाती पकड़ लेता है, पे शदीद दर्द होता है और चेहरा उसका सुर्ख हो जाता है। आंखों से पानी बाहर आता है, छींकें आती हैं, उसके साथ साथ सांस लेना मुश्किल हो जाता है। खांसी इतनी तेज होती है कि उसके साथ साथ इंसान को कह आना शुरू हो जाती है। कह के साथ साथ जो कुछ खाया होता है वो बाहर आना शुरू हो जाता है। गला बैठ जाता है, दोहरा सांस आता है। उसके साथ साथ जब खांसी करता है तो उसके पेशाब और खाना निकल जाता है बाहर। सब अलामतें काली खांसी के लिए होती हैं। खुशक खांसी होती है, ये आम खांसी की तरह ही होती है। इसमें सांस लेने में थोड़ी मुश्किलात होती हैं। खुशक खांसी और काली खांसी की जो कैफियत है वो 3 से 4 दिन तक जारी रहती है। आम खांसी और काली खांसी का जो हमला है वो 1 साल से कम उम्र के बच्चों के ऊपर ज्यादा होता है। अगर खांसी के ऊपर बच्चों पर तवज्जो ना दी जाए, इनके ऊपर गशी के दौरों के साथ साथ दिमाग पर भी असर पड़ता है। खांसी की वजह से अक्सर बच्चों को बुखार हो जाता है और साथ साथ छींकें भी आती हैं और जुबान सफेद हो जाती है। और मतली आना तो आम बात है, उसके साथ सांस लेने में तकलीफ होती है और बच्चे में खांसी का बार बार आने का दौरानिया शुरू हो जाता है। और मौसमी तब्दीलियों की वजह से भी बच्चों में ज्यादा खांसी आती है। सबसे पहले हमारे पास है खांसी के लिए होम्योपैथिक में ट्राइफॉल प्लस सिरप। ट्राइफॉल प्लस जो सिरप है खुशक खांसी, सोजश और उसके साथ साथ नज़ला ज़ुकाम के लिए बहुत इफेक्टिव है। बलगम का खराज, नाक और सीने की जकड़न के लिए ये बहुत अच्छा है। ट्राइफल प्लस सिरप ये बच्चों के साथ साथ बड़ों के लिए बहुत इफेक्टिव है। ट्राइफल प्लस के 2-2 चम्मच सुबह दोपहर शाम देने हैं और बच्चों में 1-1 चम्मच सुबह शाम दे सकते हैं। ताकि खांसी का दौरानिया 1 से 2 हफ्ते तक जारी रहता है। इसी तरह आप सिरप भी 1-2 हफ्ते लगातार बच्चों को और बड़ों को इस्तेमाल करवाएं। चले मैं आपको एक और मेडिसिन के बारे में बताता हूँ जो कि काली खांसी और खुशक खांसी के लिए बहुत मुफीद है। वो है ड्रोसरा 30। खांसी की वजह से आपका जो गला बैठ जाता है, साथ आवाज़ खराब हो जाती है, उसके लिए आप ड्रोसरा 30 इस्तेमाल करें। ड्रोसरा 30 आपके गले के साथ साथ आपकी खांसी और आपकी आवाज़ भी ठीक करेगी। बच्चों के अंदर शदीद खांसी दिन को तो सारा दिन आराम रहता है, लेकिन रात को शदीद शुरू हो जाती है। इसकी वजह से उनके गले में सोजश हो जाती है, उनको बेचैनी और उलझन सी महसूस होती है। उसके लिए आप उसको ड्रोसरा 30 इस्तेमाल करवाएं। के साथ बच्चों की हर किस्म की खांसी और साथ जो भी इन्फेक्शन हुई है वो भी कवर हो जाए। ड्रोसरा 30 आपने बच्चों में 5-5 कतरे सुबह शाम और बड़ों में 10-10 ड्रॉप सुबह शाम देने हैं। तो इसका इस्तेमाल भी आप 10 से 15 दिन तक लगातार जारी रखिएगा, जब तक कि आपकी खांसी ठीक ना हो जाए। इसके साथ साथ मैं आपको एक और मेडिसिन बताता हूँ जो कि खांसी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी है। इसका नाम ब्रायोनिया 200 है। ये जर्मनी की है। अगर आपको सर्दी की वजह से शदीद खांसी आ रही है, साथ आपका गला खराब है, तो आप ब्रायोनिया 200 इस्तेमाल करें। ब्रायोनिया 200 खास तौर पर खुशक खांसी के लिए इस्तेमाल होती है। खुशक खांसी की वजह से आपको अगर बलगम आती है और साथ लंबा लंबा सांस हो रहा है, तो आप ब्रायोनिया 200 लाजमी तौर पे इस्तेमाल करिएगा। ब्रायोनिया 200 के जो मरीज हैं उनमें ऐसे होता है, जब खांसी आती है तो उनको ऐसे लगता है जैसे उसकी छाती फटने लगी है। ब्रायोनिया 200 का आपको तरीका इस्तेमाल भी मैं बता देता हूँ। इसके आपने 10-10 ड्रॉप लेने हैं बड़ों में सुबह शाम, और छोटे बच्चों में आपने 5-5 ड्रॉप सुबह शाम देने हैं। आपके गले में शदीद खराश हो रही है, तो आपको खांसी आ रही है साथ, उसके लिए आप ब्रूटेक्स टैबलेट इस्तेमाल करें, जो कि गले में चूसने के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं। खांसी के साथ साथ गले में जब खराश होती है और साथ नज़ला ज़ुकाम हुआ होता है, तो आप ये ब्रूटेक्स टैबलेट चूसने के लिए इस्तेमाल करें, इससे आपको बेहतर महसूस होगा। जब भी आपको शदीद खांसी हो रही है तो उसके लिए आप ये ब्रूटेक्स टैबलेट 2 गोलियां चूस लें। काली खांसी या दूसरी खांसी आमतौर पर मरीजों को सर्दियों में हो ही रहती है, तो इसके लिए आप ये मेडिसिन इस्तेमाल करें, जिनसे आपको फ़र्क महसूस होगा और आपकी खांसी जो है मुकम्मल तौर पर ठीक हो जाएगी। काली खांसी या वैसे खांसी के मतलब आपको कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई होंगी। वीडियो अगर पसंद आई होंगी तो मुझे लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।